नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टीच इन वीडियो में। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक डिवाइस का जो कि है मी बैंड 3 और ये मैंने ऑर्डर किया दिवाली स्पेशल ऑफर पे, और जो कि मी.com से ऑर्डर किया। यहाँ पे मुझे 1 भी रुपये की छूट नहीं मिली। ठीक है दोस्तों पहले बात ये जान लो कि दोस्तों मैं वीडियोस डालूंगा 100% डालूंगा। दोस्तों थोड़ी सी लेट आएंगे जरूर, क्योंकि 12 चल रहा है यार। उसके बाद तो मैं रेगुलर वीडियोस डालूंगा ही, पर इस बार थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है यार वीडियोस बनाने में और बोलने में, तो मतलब प्रॉब्लम तो है ही। तो चलिए हम इसे करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं कि कितना अच्छा ये दिखता है और कितनी अच्छे से ये टिकता है। इसकी पैकेजिंग काफ़ी, अगर मैं कहूँ तो अच्छी ही है, क्योंकि इसका रैपिंग भी काफ़ी मजबूत लग रहा है मुझे। और ये है वो चीज़ जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे। तो ये है मी बैंड 3 और आप देख सकते हो कि ऊपर जो स्टिकर लगा हुआ है वो भी अच्छा ही दिख रहा है। तो इसे हम रखते हैं साइड में और देखते हैं अंदर कुछ है क्या। ये स्टिकर्स उन्होंने भेजे हैं दिवाली के ऊपर, तो उनको ये स्टिकर्स थोड़े से और अच्छी तरह से भेजने चाहिए। और स्टिकर्स अंदर ही चिपक चुके हैं अच्छी तरह से। ये काफ़ी अच्छा चीज़ है दोस्तों, आपको तो पता ही होगा। तो ये है हमारा मेन कनेक्शन और ये है जो है मी बैंड 3। ये काफ़ी एक अच्छा डिवाइस हो चुका है अभी के मामले में। इसमें होनर मी बैंड 3 और भी जो लेनोवो के बैंड्स है, मतलब टर्रा टक्कर दे के रखा है सबको। तो चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर आखिर ऐसा क्या है जो बाकी सब में ना है। तो बात की जाए इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो आपको इसमें मिल जाएगी 100 mAh की बैटरी। इसका स्क्रीन भी काफ़ी अच्छा है, इसमें आपको काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस भी मिल जाएगी। आपको सनलाइट में भी ब्राइटनेस इन्होंने बोली है कि मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको इसका रिव्यू चाहिए तो मैं जरूर 100% दूंगा। तो ये बॉक्स मुझे 1 महीना हो चुका है, मेरे पास 1 महीने से पड़ा हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने अनबॉक्स नहीं किया था, मैं कहीं गया था, तो इसलिए अनबॉक्स अभी हाल ही में किया हूँ और मैंने वीडियो बना के आपको दिखा रहा हूँ। तो ये है हमारा कुछ रिप्लेसमेंट स्ट्रैप, जो कि ब्लैक कलर का आता है। ऑर्डिनरी सबके पास ब्लैक कलर का ही आता है और अलग नहीं आता है। और अगर हम इसके अंदर देखें तो यहाँ है हमारा चार्जर, जो कि काफ़ी रिलायबल है और पतला वायर वाला है। तो ये भी अच्छा है, उतना ख़राब नहीं है अगर हम कहें तो बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से। चलिए हम फोकस करते हैं मी बैंड 3 के ऊपर। ये बॉक्स से सब रखते हैं साइड में, और भी अंदर कुछ है शायद। हाँ, ये काफ़ी लंबा चिट्ठा है जो कि कोई पढ़ता नहीं है नॉर्मली। हम यूट्यूबर्स हैं ही इसके बारे में बताने के लिए, तो वो कोई पढ़ता नहीं है। तो ये हमारा मी बैंड 3, इसका पीछे लिखा है MI और निकालने में थोड़ी दिक्कत आई। तो इसके ऊपर एक स्टिकर है, उसको हम अनरैप करते हैं। तो ये इसका स्टिकर हमने निकाल दिया और ये हमारा छोटा सा प्यारा सा मी बैंड 3। और पहले ही कह रहा है कि डिवाइस कनेक्ट कीजिए। दोस्तों मेरे पास एक ही फ़ोन है और उससे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो मैं फ़िलहाल के लिए कनेक्ट तो नहीं कर सकता। पर ये एक वीडियो थी जिसमें हमने अनबॉक्सिंग की और इसके बारे में और ही हमारा फर्स्ट इम्प्रेशन दिखाया। तो ये काफ़ी अच्छा है और इसकी ड्यूरेबिलिटी भी बहुत अच्छी है। पता नहीं अगर कभी गलती से ये मुझसे टकरा जाए दीवार से तो ये बच पाएगा या नहीं, वो फोर्स को ये झेल पाएगा नहीं। पर दोस्तों ये 1 महीना जब मैं यूज़ इसे कर लूँगा तब आपको मैं दूंगा इसका एक ट्रस्टेड रिव्यू। तब आप कहना कि इस पे आपको अच्छा क्या लगना चाहिए और क्या नहीं लगना चाहिए। इसमें कुछ ना कुछ तो डिसएडवांटेजेस ज़रूर होंगे, क्योंकि कोई भी चीज़ परफेक्ट होता नहीं है, हम सबको पता है। दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए कि आपको इस पे एक और रिव्यू चाहिए।